फ्रेंड्स, मेरा नाम तरुण है और मैंने जो है ये गेंदे का फ्लावर लगा रखे हैं छोटे छोटे। आपको ही पता चल गया होगा, इजीली वैसे मार्केट में मिल जाता है, मगर मैंने ये जो सीडलिंग से तैयार कर रखे। जैसे फूल आते हैं, वेस्टेज फूल होते हैं, जो वेस्ट तो नहीं कहेंगे, जो भगवान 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 को हम चढ़ाते हैं ना, उन्हों से इकट्ठा करके मैंने ले रखे और इकट्ठा करके मतलब जो है बेबी प्लांट्स तैयार करें। तो मेच्योर होने पे मैं इसकी वीडियो डालूंगा, आप वॉच करिएगा। थैंक्स।